राशि ले खावा लगी बस ये धान मोबाइल गरम है इसका गरम चल के आ रही है चलती तो आया ही यार 15-20 किलोमीटर। देखिए आप देख सकते हैं आईसर 485 फुली लोडेड। आज तक खत्म हुआ चाहिए नहीं तो आज ना खत्म हुआ चाहिए। ख़त्म हुआ था वो जब मैं डंप पंप का